मसीह में सबको सलाम। उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। और आज चैलेंज है फिंगर चिप्स ना, फ्राइज का चैलेंज है मेरी दोनों बहुओं में। और ये मुंह से उठाएंगी, हाथ नहीं लगाएंगी। तो हमें तो बहुत मज़ा आने वाला है। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी मज़ा आएगा। चले चैलेंज देखते हैं। आप रेडी? स्टार्ट। हेलो गाइस, ये आज हम लोग फ्रेंच फ्राइज चैलेंज लगा रहे हैं। उस दिन की तरह बिल्कुल हाथ नहीं यूज करने, मुंह से उठाना है और खाना है। चलो शुरू करते हैं। 1 2 3। मेरा नाक पे लग रहा है। अगर चटनी नहीं खाए तो अपनी मर्जी, अगर चटनी नहीं लगानी तो वैसे सादे चिप्स भी खा सकते हो आप। क्या करना चाहिए था? पानी नहीं, आटे खाओ। सूखे खाओ। खाते हो तो अब देखते हैं कौन जीतती है, रिदा जीतती है या हनी जीतती है। इसमें वैसे भी मसाला तेज है। चटनी की कोई जरूरत नहीं है ना, तेज मसाला है। अभी बस चिप्स में मसाला बहुत तेज है तो इसलिए वो यही चैलेंज था, यही चैलेंज था तेज मसाले का। हाँ, तेज मसाले हैं बीच में। और पानी भी नहीं मांग रही रिदा, पानी मांग रही है पर रिदा को देना नहीं है। जो जीतेगा उसको 100 मिलेगा। ये होया मसाला नाक पे लग रहा है। रिदा को दे। आप देखते हैं पहले कौन फिनिश करता है। मुझे लग रहा है रिदा जीत जाए। क्या लग रहा है कौन जीतेगा? मुकाबला बराबर का है अभी। बराबर का। कौन जीतेगा? मुझे कौन जीतेगा बताओ ना, पता तो चले। जो खा लेगा वो जीतेगा। नहीं, वो तो पता चुका देगा वो जीतेगा। मिर्ची ज्यादा तेज से नहीं करवाई। हाँ तो अम्मी क्या लगता है कौन जीतेगा आज आपकी दोनों बहुओं में से? मुझे लग रहा है रिदा जीतेगी। हनी स्पीड पकड़ रही है। हनी जीत जाना है आज तुम्हें। ये पिज्जे का चैलेंज भी तेरा ही है। मेरा? हाँ आपका, लेवी का भी है। देखा क्या लग रहा है? देखते हैं 100 रुपए के लिए कौन जद्दोजहद करता है ज्यादा। 100 रुपया मिला और तो रिदा ही जीतेगी। प्लेट पे से मुंह ही नहीं हटा रही है। तेल ले आते ना। बहुत तेज मसाला है। मसाला तेज था तो चटनी नहीं लानी चाहिए थी।
रिदा के गए। हालांकि रिदा ने खाना भी खाया है, अनी ने खाना भी नहीं खाया, उसने सुबह का नाश्ता ही किया हुआ। रिदा भाभी जीत गई हैं, बहुत कम रह गए हैं प्लेट में। उतने ही है, सेम टू सेम है। अब हनी हिम्मत करे तो फिर हाँ, एक साथ 2-2 चिप्स उठाओ भाभी। एक एक चिप्स का काम नहीं है, दांतों में 3-3 चिप्स फंसाओ अपने। हाँ, जल्दी जल्दी मुंह से चिप्स खा। मिर्ची लग रही है। प्लेट घुमा सकते हो हाथ से। 3-3 चिप्स उठा के फिर उसके बाद चबाना शुरू करो। 3-3 चिप्स उठा के आ एक साथ। बस हमारे को खा गई है, जीत गई है वो। रिदा जीत गई है भाई। हाँ तो व्यूअर्स, कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये चैलेंज कैसा लगा। लिहाजा जीती मेरी छोटी बहू है तो उसका इनाम ये रहा। ये लो रिदा, थैंक यू। 100 कैमरे में शो करवाओ इनाम। और कोशिश तो हनी ने भी अच्छी की है, पर उसे नहीं खाया गया, तो रिदा ने फिनिश कर दिया है, तो इसलिए रिदा विनर है। क्या कर सकते हैं हम, तो उसका हक बनता है पैसे लेने का। मैं तो नहीं किया ना। नहीं चैलेंज था ना। हाँ। और मेरे चैनल को आप लाइक करें और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और शेयर करें लोगों को, और हम सबको दुआओं में याद रखें। गॉड ब्लेस यू।